ये देखो दोस्त, टैंक का वेल्डिंग है 2G का। हम लोग भारे पे है ऊपर यहाँ पे, मिनिमम 4 मीटर ऊपर तक बैठा हूँ। ये मेरा वेल्डिंग है 2G का मल्टी लेयर, और यहाँ से अभी सिंगल लेयर मार दिया हूँ। सिंगल लेयर मारने के बाद में यहाँ से मल्टी आएगा। अब यहाँ से मल्टी इसके ऊपर से आएगा। ये सिंगल लेयर है नीचे का। 2 लेयर आता है मल्टी में, भी के ऊपर डिपेंड करता है कितना लेयर जाएगा, लेकिन ये 2 आएगा। तो देखिए कैसा है वेल्डिंग, थोड़ा देख के कमेंट करके बताइएगा वेल्डिंग कैसा है। ये मैं मार रहा हूँ अभी, ये मल्टी लेयर है। 12 मीटर का टारगेट है मारने का। ये ब्रश नहीं मारा हुआ है, ब्रश मारेगा तो और क्लीन दिखेगा। देखिए